अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ वकार गौर फ्रॉम मज़हब मार्केटिंग। इस टाइम मैं मौजूद हूँ पार्क स्ट्रीट इस्लामाबाद में और आज मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगा कि 5 मरला का अगर आप घर बनाते हैं तो उसके ऊपर कितनी कॉस्ट आएगी, कितना मटेरियल यूज़ होगा इसके बीच में, और एक अच्छा घर बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए और किन चीज़ों का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कंस्ट्रक्शन के बीच में। अगर मैं बात करूँ एक 5 मरला का सॉलिड प्लॉट हो तो उसके ऊपर अराउंड 45,000 टू 50,000 ब्रिक्स लग जाती हैं। डिपेंड ऑन रूम्स होती हैं कि आपके कितने नक्शे हैं। अगर आपके ऊपर जो फर्स्ट फ्लोर है इसके ऊपर 2 कमरे हैं तो आपके अराउंड 45,000 ब्रिक्स लग जाती हैं। अगर आपके 3 रूम्स हैं तो 50,000 ब्रिक्स के राउंड में आपकी लग जाएंगी। इसके साथ अगर मैं बात करूँ सीमेंट की तो सीमेंट 850 बैग लगेगा आपका पार्क सिटी के जो स्टैंडर्ड्स हैं इसके मुताबिक, या कोई भी एक अच्छी कंस्ट्रक्शन होती है उसके स्टैंडर्ड के मुताबिक, जिसमें बेस में फुटिंग हो, फिर प्लंथ बीम हो, फिर 8 फुट वाला बीम हो और इसके आगे तकरीबन 850 बैग सीमेंट लग जाते हैं। 4-4.5 बैग आपके जो डंपर हैं वो सैंड के लग जाएंगे और क्रश के 5 से 6 डंपर आपके क्रश के लग जाएंगे इसके बीच में। इसके साथ अगर मैं बात करूं आपकी इलेक्ट्रिक प्लम्बिंग की तो प्लम्बिंग के बीच में आपके 4.5-5 लाख के पाइप लग जाएंगे अगर आप लोग बी क्लास के बी में जाते हैं। अगर आप दूसरे कोई पाइप लगाते हैं, प्रेशर पाइप या सेवरेज पाइप, जो कि हम रिकमेंड नहीं करते प्लम्बिंग के बीच में लगाए जाएँ, तो वो शायद आपके 2.5 लाख 3 लाख के भी आ जाएँ, लेकिन वो इतने लॉन्ग लास्टिंग नहीं होते। और ज़्यादातर जब आप मेन लाइन उसके बीच में बिछाते हैं तो उसके बीच में काफ़ी सारे इश्यूज़ आते हैं लीकेज के, क्योंकि प्लम्बिंग ही सबसे बेहतर काम है। अगर आप प्लम्बिंग आपके घर में ठीक नहीं हुई भी तो आप जितना मर्जी भी अच्छा स्ट्रक्चर बना लें, आपके घर में सीपेज आना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आप उसका प्रेशर टेस्ट नहीं करते, आपको लाजमी अपने कच्चा करने से पहले अपना प्रेशर टेस्ट करना चाहिए। सोसाइटी भी पार्क सिटी की एनओसी देने से पहले प्रेशर टेस्ट करती है, लेकिन आपको अपने तौर पर प्रेशर टेस्ट लगाना चाहिए और अराउंड 24 आवर्स प्रेशर टेस्ट को आप रखें ताकि आप लोगों को कोई भी लीकेज आ जाए तो आप लोगों को पता हो कि कहीं पे लीकेज आ रही है। इसके बाद टाइल्स इंस्टॉल करने से पहले एक दफ़ा दोबारा प्रेशर टेस्ट चेक करें, क्योंकि काफ़ी सारे एंड कैप्स होते हैं, वो कभी लूज़ हो जाएँ तो आप लोगों को बाद में इशूज़ आ सकते हैं। इसके साथ साथ एक पॉइंट बहुत ज़्यादा है देखने वाला कि जब आप लोग प्लास्टर कराते हैं अपना, तो बहुत मरतबा ऐसा होता है कि कोई गैस का पाइप ऐसा रह गया, आप लोगों से प्रेशर टेस्ट अगर आप नहीं चेक करते, कोई गैस का पाइप ऐसा रह गया जो बंद हो गया बीच में, तो जिस टाइम आप लोग कल को गैस इंस्टॉल करते हैं तो आप लोगों के गैस में आप लोगों के घर में स्मेल आना स्टार्ट हो जाती है। हमारे क्लाइंट के साथ हुआ है, उन्होंने घर बनवाया पहले, उसके बीच में उन लोगों को बहुत ज़्यादा इश्यूज़ फेस करने पड़े कि जिस टाइम उन्होंने प्रेशर टेस्ट नहीं लगाया पहले और बाद में जब उन्होंने गैस इंस्टॉल की, गैस चलाई, तो उनके घर में लीकेज के इश्यूज़ आना स्टार्ट हो गए, घर में स्मेल आना स्टार्ट हो गई। तो ये बहुत सारे छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं। इसके साथ साथ घर की जब आप फाउंडेशन रख रहे होते हैं तो उसके बीच में अगर आप लोग वाटर प्रूफिंग नहीं करते तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मसले मसाइल आते हैं। पार्क सिटी में 90% घर आपको ऐसे मिलेंगे जिसके बीच में सीपेज का इशू आएगा। और ये रीज़न्स क्या है? रीज़न ये है कि जब क्योंकि यहाँ पे डुप्लेक्स बन रहा होता है, घर स्टार्ट हो रहा था, उसमें अगर लेवल आपका 2-3 इंच भी ऊपर नीचे हो जाए तो आप लोगों को बाद में सीपेज का मसला आता है। क्योंकि एक रूल है कंस्ट्रक्शन का कि अगर आपको जो ब्रिक्स है आपकी, उससे आपने मिट्टी का कनेक्शन तोड़ना होता है। अगर आपकी ब्रिक्स और मिट्टी का कनेक्शन है तो आपके घर में सीपेज आएगी, लाजमी आएगी। आप जितनी मर्जी अच्छा मटेरियल लगा लें, आप बेशक PSI 3500 PSI की भी ब्रिक्स लगा लें, आप लोग घर में सीपेज आएगी। तो ये छोटे छोटे से चीज़ होती है। अगर 5 मरला का आप अच्छा स्ट्रक्चर बनाते हैं तो आपका सॉलिड प्लॉट हो 65 लाख का एक्सपेंस आता है। अगर फिलिंग हो तो पाइलिंग और राफ्ट के ऊपर आपका 6 से 7 लाख का एक्स्ट्रा एक्सपेंस आता है। ये एक्चुअल कॉस्टिंग मैं बता रहा हूँ। बहुत सारे मार्केट में लोग ऐसे चल रहे हैं कि 60 लाख 62 लाख में स्ट्रक्चर बना के दे देंगे, लेकिन इश्यूज़ क्या आते हैं बाद में, प्रोजेक्ट के मिडल में जाके लोगों के मसले बनना स्टार्ट हो जाते हैं। बहुत सारे हम लोगों ने मसले यहाँ देखे हैं कि मिडल में जाके लोगों के मसले आना स्टार्ट हो जाते हैं, या तो लोगों के घर में लीकेज आना स्टार्ट हो जाती है। छत में जहाँ पे आपको 5 मरले के बीच में 90-95 बैग्स में छत डलती है, वो वहाँ पे 50-60 बैग में छत डाल के चले जाते हैं। मतलब रेशो 1:4 जहाँ पे चाहिए वो 1:8 चल जाता है। तो इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। एक्चुअल कॉस्ट एक 5 मरले के स्ट्रक्चर की 64-65 लाख मिनिमम है। इससे नीचे 5 मरले का स्ट्रक्चर नहीं बनता। और अच्छा, अगर आप इसमें पॉपुलर की पाइप इस्तेमाल करते हैं, आप ब्रिक जो है वो पिशावर की 23-24 वाली लगाते हैं, तो ये 67-68 लाख तक भी जाता है। एक्चुअल कॉस्टिंग की बात हो रही है। लेकिन अगर आपको कोई ऑफ़र करता है कि मैं 60 लाख में बना दूंगा, 58 लाख में बना दूंगा, तो मेरे नहीं ख्याल में ये तैयार होगा। हम परसेंटेज के ऊपर काम कर रहे होते हैं, जो एक्चुअल कॉस्ट आती है इसके ऊपर आपसे परसेंटेज ले रहे होते हैं। तो अगर आपको पार्क सिटी में कोई कंस्ट्रक्शन करानी हो या पार्क सिटी से बाहर कोई कंस्ट्रक्शन करानी हो, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, हमारे प्रोजेक्ट्स विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे 60+ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं यहाँ पे, जिसमें से अगर मैं बात करूँ 8 कनाल के प्रोजेक्ट्स हैं पार्क सिटी में। इस टाइम पे आज़म मार्केटिंग की टीम सबसे ज़्यादा कनाल के प्रोजेक्ट्स बना रही है। इस टाइम भी हम लोग कनाल के प्रोजेक्ट पे बैठ के ये वीडियो शूट कर रहे हैं। ये 9 नंबर हमारा प्लॉट है। हमारे सामने भी हमारा
एक प्रोजेक्ट है एक कनाल का, वो भी बन रहा है 138, उसके सामने 137 बन रहा है। 17 नंबर स्टार्ट है हमारा, इसके बाद 19 नंबर हमारा प्लॉट स्टार्ट हो रहा है और 21 नंबर स्टार्ट हो रहा है हमारा, 136 नंबर भी प्लॉट स्टार्ट है और 3 नंबर प्लॉट भी हमारा स्टार्ट होने लगा है। तो अगर आपको कंस्ट्रक्शन के हवाले से कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, हमारे नंबर नीचे मेंशन है। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो बाग बिजली के हवाले से। थैंक यू सो मच।